such a melodramatic idea. The way it's written, the simplistic manner, that's the USP of the film. Good evening, everybody. On behalf of Reliance Entertainment, thank you very much for coming today. We're very happy to be presenting the trailer of Total Siyapaa to you. This will be our first release in 2014. The film is coming on Jan 31st. And I think it's one of the funnier films that has been made in recent times. It's got a sting, provocative premise. Punjabi family, Siyapaa, lot of confusion, a girl falling in love with a guy who is not necessarily acceptable to the family. And we hope you all like the trailer. On behalf of Reliance Entertainment, I'd also like to thank our partners, Neerajan Jeevan from Friday Film Works, as well as AKA. And we hope you like the trailer that's coming up. Alright, we're going to take a quick look at the trailer now. इन्होंने एक वेंसडे के दिन पूरे मुंबई में सियापा मचा दिया था। उसके बाद इन्होंने कुछ स्पेशल 26 लोगों की मदद से सियापा की नई ऊंचाइयां कायम की हैं। So please help me welcome on stage the director of a Wednesday and special 26, Mr. Neeraj Pandey, who is also the writer of Total Siyapaa. Alright, and now I'm going to call on stage वो दो लोग जिन्होंने मिलके टोटल सियापा मचाया हुआ है. सबसे पहले I'm going to call on stage this person who has won a place in our hearts through our ears. And I have to say it's very unfair that someone who has such a beautiful voice is also so good looking. We have loved him in films like Mere Brother Ki Dulhan and Tere Bin Laden. Please welcome on stage Ali Zafar. And अब मैं जिन्हें बुलाने जा रहा हूँ, she did something that not too many actresses have done. She won our hearts by romancing a sperm donor. Please welcome on stage the brilliantly charming and the gorgeous Yami Gautam. मनोज बैठ के ले ले. अरे अनिल लेट जा. अरे तेरे आवाज आ रहा बंद कर दो. ऑलराइट, विदाउट फर्दर एडू आई एम गोना हैंड देम ओवर टू यू नाउ, ओवर टू योर क्वेश्चंस. थैंक यू. ऑडियो पहले सही करा दो. अरे भाई एंबिएंस छाप दो. ओके नीरज जी, आपसे जानना चाहेंगे सर, आपने ये फिल्म लिखी है तो आपने डायरेक्ट क्यों नहीं किया? आई होप यू टेक इट ऑन अ पॉजिटिव नोट. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू ऑल फॉर कमिंग एंड आई थिंक आई फाउंड अ बेटर डायरेक्टर फॉर दिस सब्जेक्ट देन मी, व्हिच इज द रीजन वी समिट अपॉन यूनिवर्स एंड As we believed in him, he delivered exactly what we were hoping. Thank you. Ali was the first choice for this role, yeah. And he was the only choice for this role. The first to get on board on this film was Yami. And we were very sure that we wanted her, and thankfully she agreed to do this role. And Ali took a bit of time to come around, but then finally we had what we wanted. अरे बैठ जाना यार. फिल्म का वर्किंग टाइटल अमन की आशा थी. वी वर ऑलवेज लुकिंग आउट फॉर अ बेटर टाइटल एंड देन फाइनली व्हेन वी फाउंड दिस वन वी स्टक विद दिस. मैसेज आप लेना चाहते हैं तो ले सकती हैं. वी आर नॉट हियर टू मेक मैसेज वाले फिल्म. We are basically here to tell a story which we've done in our last few productions as well. And we hope that this is sensible and you've got something to take out after your viewing experience. Neeraj, to your left. Neeraj, is this also true that the story is inspired from a Spanish movie? Of course. We bought the rights of this Spanish film
and it has been adapted to the Indian market. मुझे खुशकिस्मती से जो बेगम मिली वो स्यापा मेरी नहीं थी और सास भी बिल्कुल नहीं थी, दोनों बहुत अच्छी, लेकिन इस फिल्म में जो सास मिली वो थोड़ी बहुत, एक्चुअली किरण खेर जी जो है वो रियल लाइफ में शी इज अ वंडरफुल वंडरफुल पर्सन एंड आई हैड ग्रेट टाइम वर्किंग विद हर, गॉट टू लर्न अ लॉट. और बेगम ने उन्होंने फिल्म में जिस तरह से जान डाली है वो बहुत ही मतलब हम जैसे जो जूनियर एक्टर्स हैं नए हमारे वाले रिलेटिवली उनके लिए बहुत एक सीखने को चीज मिलती है. सो लेकिन स्यापा काफी था सेट पे, अच्छा लगा स्यापा. मनोज मुझे लगता है कि जो मेरे रियल फैंस होंगे वो इसको बहुत अच्छी तरह परसीव करेंगे और वो समझेंगे कि एक्चुअली जो बात हो रही है और जो फिल्म के अंदर जो फिल्म की नेचर है, जो स्क्रिप्ट की नेचर है, वो एक बहुत ही पॉजिटिव चीज है और एक लाइट फनी कॉमेडी फिल्म है. जब भी आपस में इस तरह के मुकाबले होते हैं, जब कहीं दुनिया में कोई दोस्त मिल बैठते हैं आपस में, कोई एक इंडिया से एक पाकिस्तान से, तो उनकी बड़ी मजे की गुफ्तगू होती है, स्पेशली क्रिकेट मैचेस के दौरान, जिसमें बहुत मोहब्बत भी होती है और एक वो होता है. तो आई थिंक कि जो मेरे रियल फैंस हैं वो फिल्म लगने का वेट करेंगे और जाके फिल्म देख के फिर वो डिसीजन लेंगे. और मैं ये भी समझता हूँ कि शाहिद अफरीदी एक बहुत मैच्योर क्रिकेटर है और एक बहुत मेरे फेवरेट क्रिकेटर है और वो एक बहुत, जब वो फिल्म देखेंगे तो मुझे वो एक जिपकी डालेंगे. It's not really fair to say choosy, aisi koi baat nahi hai. I think I'm a newcomer and of course pehli film se itna acha response milne ke baad it's very natural, you know, that you want to be even more careful. And more than that, as an actor, I didn't want to do something which jo main pehle kar chuki hu. I didn't want to do another role which is similar or the concept or the genre, and that's why I took my time. And I'm so glad that Neeraj sir, Nivas sir, they had they came up with this script, and I love the film. I really love the film and I love my character, and I think it's it totally justifies the time that I've taken to sign my second book. Ali, Neeraj, ye question aapke liye, Neeraj hai. Third time Anupam Kher ke saath, yeah, center. Yeah. Do you think lucky for you because everyone has did special service now to Total Siyapaa? Do you think lucky for Anupam Kher with you? Let me tell you, the director of the film, he has worked with Mr. Kher on two other occasions as well. So, so it's not just me. I mean, even Nivas felt that he was the right choice for this character. And plus, the fact that he was going to be playing Kiranji's husband was the added bonus. I mean, they've never done a film together as a husband and wife. So playing that was important and nice. अली आपसे सवाल है, आपने कहा कि फिल्म में बहुत ज्यादा स्यापा किया आपने, वाकई लग रहा था कि कुछ ज्यादा स्यापा कर दिया आपने, ऐसा लग रहा फिल्म रिलीज होने के बाद जो रिएक्शन होगा पाकिस्तानी का वो शायद इससे ज्यादा स्यापा करने वाले हैं, लेकिन ये जरूर जानना चाहेंगे, आप कह रहे हैं कि शायद आप निधि से पूरा पाकिस्तान परेशान है, वाकई आपको ऐसा लगता है एज ए क्रिकेटर, एज एन ह्यूमन, एज एन सेलिब्रिटी? नहीं नहीं बिल्कुल भी ऐसा नहीं. शाहिद अफरीदी इज द मोस्ट एडोर्ड एंड लव्ड क्रिकेटर इन पाकिस्तान एट द मोमेंट, बल्कि वो एक इन्वेस्टमेंट का मुझसे भी ज्यादा पैसे लेते हैं वहां पे, आपसे ज्यादा पॉपुलर भी हैं. हां बिल्कुल. और इनसे अच्छा क्रिकेट भी खेलते हैं, इट इज मेरे भी फेवरेट क्रिकेटर है. मैं जैसे कि कहा, जो ट्रेलर होता है ना उसमें ये चीज इसी तरह इतनी ही रखी जाती है, जो ये इंक्विजिटनेस जो है उसको क्रिएट की जाए. जब एक्चुअली फिल्म में जाके देखेंगे तो जो डायलॉग है या वो जो पूरी सिचुएशन है वो आपको बहुत मजा देगी और उसका थोड़ा सा एक कॉन्टेक्स्ट है उसे देखा जाएगा,
तो वो जो एक जर्फ रखने वाला और समझ रखने वाला आदमी होगा उसे बड़े अच्छे तरीके से एक्सेप्ट करेगा, उसे एंजॉय करेगा। तो पाकिस्तान में आप परेशान है, शायद आप किसी से हिंदुस्तान में किसी से परेशान है आप? नहीं, मैं बिल्कुल भी शायद अफ्रीकी से परेशान नहीं हूँ, और पाकिस्तान में हिंदुस्तान में किसी से परेशान है? मैं नीरज मोने से बहुत परेशान हूँ। नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, मैं बहुत खुशकिस्मत रहा हूँ, मैं जितना भी सफर गुजरा है हिंदुस्तान में अभी तक वो एक बहुत ही ब्लेस्ड और अच्छा सफर गुजरा है। मैं बहुत लकी फील करता हूँ कि मुझे ऐसे अच्छे लोग मिले काम करने के लिए, ऐसे अच्छे सब्जेक्ट्स मिले। मैं आपको लिख के दे सकता हूँ कि ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जो दोनों तरफ के लोग, इंडिया और पाकिस्तान के लोग जो है वो उतना ही इंजॉय करेंगे। और ये बड़ी ट्रिकी सिचुएशन होती है, इसी चीज पे दाद मैं देना चाहूंगा नीरज पांडे को, उनकी लिखाई की और ईश्वर निवास को उनकी डायरेक्शन की, कि इतना कुछ चीजें कई जगह पर जाके थोड़ी सेंसिटिव हो जाती है इंडिया पाकिस्तान की चीज आती है, लेकिन एक अच्छे माहौल में एक लाइट से अंदाज में रोमांस करते हुए एक रोमानी अंदाज में कॉमिक वे के अंदर जिस तरह से वो बैलेंस किया गया है चीजों को, आई एम वेरी कॉन्फिडेंट श्योर दैट पीपल इन पाकिस्तान विल एंजॉय इट एज मच एज पीपल विल इंडिया, पीपल इन इंडिया विल, एंड दिस विल ब्रिंग पीपल क्लोजर। सर अगर आपकी बात करो, आफ्टर एंटरिंग अबाउट इट्स लॉन्ग बैक, यू नो इट्स लॉन्ग गैप फॉर यू, व्हाट्स द रीजन बिहाइंड दैट? यू लाइक गैप बन गया था, गैप मैंने नहीं लिया और बन गया, अभी नीरज और नीरज जी ने फिर भी मुझे ले गया। अरे भाई कहानी बिल्कुल अलग है, यू जस्ट कांट कंपेयर दिस विद माय फर्स्ट फिल्म। और जब आप कैरेक्टर देखेंगे जो मैं कैरेक्टर प्ले कर रही हूँ आशा सिंह, बहुत अलग है। मैं ये कहानी लंदन की है, लंदन उसमें आप प्ले द बंगाली गर्ल, इसमें आप प्लेइंग अ पंजाबी गर्ल, नॉट जस्ट अ पंजाबी गर्ल, आई बिलोंग टू अ मैड पंजाबी बिग फैट फैमिली, सो बहुत अलग है। और काफी जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको लगेगा एज अली सेड इट वेरी राइटली, ट्रेलर इज जस्ट अ जिस्ट ऑफ इट, व्हेन यू वॉच द फिल्म यू रियलाइज द लेयर्स दैट इट हैज। एंड just to sum it up, we're not, as everybody said, trying to prove anything, it's nothing, koi lecture wazi nahi hai, kuch preach nahi kar rahe hain, bahut hi light hearted film hai, aur I'm sure you all enjoy it.